Yes, so let me revise. You keep drawing. Here there is a connecting rod L, there is crank radius R, and this is going to rotate at omega radian per second about point O. So PC is connecting rod length CP or PC, and OC is crank radius. OC is crank radius. And it is at present making angle phi, connecting rod is making angle phi, and crank is making angle theta. Theta is important to us. Phi we cannot measure, so we have to convert it. IDC means inner dead center. ODC means outer dead center if it is horizontal. If it is vertical, then it will be TDC and PDC, top dead center, vertical bottom dead center. This is horizontal at present. So the end which is nearer to piston is inner side, so IDC, opposite is ODC. Here there is a ratio, also you should write this, obliquity ratio. It is just a ratio of length to crank radius. It is just a ratio of crank to connecting rod length to crank radius. Here there is a mass of connecting rod M. Okay, now see, this theory is static force analysis. Let me now start the presentation. So this is static force analysis. Ye abhi jo hum kar rahe hain wo static force. Why it is called static force? Because there is no weight of connecting rod. It is our assumptions. We will do dynamic force analysis and static force analysis both. So what is the difference? In static force analysis, we will not consider weight of connecting rod. So ye M ko hum consider nahi karna hai. Okay? But if we consider, then it will be dynamic. That is also part of our syllabus, and that we'll see later time. So considering an IC engine mechanism as shown in figure, OC rotates about omega radian per second as indicated. Now MR is mass of reciprocating parts. MR is mass of, so yahan pe jo mass reciprocate ho raha hai, that is MR. Means कौन कौन सी चीजें रेसिप्रोकेट हो रही है, तो एक पिस्टन रेसिप्रोकेट हो रहा है और गजन पिन. सो कंबाइंड मास इज एम आर, मास ऑफ पिस्टन एंड मास ऑफ गजन पिन. यहाँ पे गजन पिन होगी ना. ओके, नाउ ऑल्सो यू कीप ड्रॉइंग दिस फिगर. ये भी फिगर आप जल्दी से अपने बुक में बना लीजिए, एंड आई एम ऑल्सो गोइंग टू एक्सप्लेन दिस बाय द टाइम. सो सेम फिगर, बट हियर द फोर्स एनालिसिस इज गिवन. हियर देयर इज अ पिस्टन. So piston will be having axial force, which is called piston effort. So यहाँ पे piston जो effort से आगे जा रहा है, उसको हम बोलेंगे piston force, FP, और से piston effort. There will be a physical contact between the cylinder and cylinder wall. Sorry, between the piston and cylinder wall. So that due to that friction, will be having some normal reaction. नॉर्मल रिएक्शन Fn, फ्रिक्शन की वजह से यहाँ पे एक नॉर्मल रिएक्शन आएगा, जिसको हम यहाँ पे बता रहे हैं Fn से. सो Fp इज हॉरिजॉन्टल, यू कैन से Fn इज वर्टिकल इफ इट इज हॉरिजॉन्टल. इफ द इंजन इज हॉरिजॉन्टल, Fp इज हॉरिजॉन्टल, Fn इज वर्टिकल. नाउ द कंबाइंड इफेक्ट ऑफ Fp एंड Fn विल बी रिजल्टेड इन Fq. व्हाट इज Fq? इट इज द, यू कैन से इट इज द रिजल्टेंट ऑफ Fp एंड Fn. Okay, so what is Fq? Fq is the force acting along the connecting rod. Fq is the force acting along the connecting rod. So combined effect will be resulted in the force of connecting rod, which is Fq. So already we have seen three forces: Fp, piston force; Fn, normal reaction. Fq is the force acting on connecting rod, along the connecting rod. Acha. चलो अब क्रैंक के ऊपर आ जाते हैं. दिस इज द क्रैंक. नाउ अगेन Fq, दिस इज Fq इज डिवाइडेड इन टू फोर्सेस. वन इज परपेंडिकुलर, वन इज टेंजेंशियल. तो यहाँ पे क्रैंक इस तरह से घूम रही है, तो उसके टेंजेंट में एक फोर्स जा रहा है और उसके एक सेंटर में जा रहा है. व्हाट इज दिस? तो Fq का ही अगेन डिविजन है. सो द फोर्स विच इज गोइंग टुवर्ड्स द सेंटर, इट इज कॉल्ड रेडियल फोर्स, Fr. तो यहाँ पे लिखा है Fr इज द रेडियल फोर्स एक्टिंग अलोंग द क्रैंक शाफ्ट.
And the force which is going in the tangent direction, it is called tangential force acting at crank pin, or force in direction perpendicular to the crank. So if I draw here the full path of the crank is going to rotate something like this. Aise wo rotate hone wali. So in the tangential direction we are getting Ft, and in perpendicular direction we are getting Fr. तो इसकी कंबाइंड इफेक्ट करोगे उसका रिजल्टेंट एफ क्यू जितना होगा. और यू कैन से इन अनदर वर्ड एफ क्यू इज डिवाइडेड इन टू फोर्सेस परपेंडिकुलर टू ईच अदर, वन इज रेडियल अनदर इज टेंजेंशियल. ओके नाउ लेट मी अगेन रिवाइज ऑल फाइव फोर्सेस. एफ पी इज द पिस्टन फोर्स, एफ एन इज नॉर्मल रिएक्शन, एफ क्यू इज फोर्स ऑन कनेक्टिंग रोड, FQ is again divided in two forces. One is radial, which is going on the center of the crank, and another is tangential. Now, if you have understood, then you can easily answer my question. Out of these five forces, which force is responsible to generate torque? Out of these five forces, which force is responsible for generating torque on crank? Then the answer is FT. Due to Ft, the torque will be generated. Due to Ft, the torque will be generated. Okay, this radial force will not help us for the rotation of the crank. ये तो यहाँ पे जो bearing होगा, वो bearing की design Fr के ऊपर होगी, radial bearing. Crank bearing जो यहाँ पे होगा, उसकी design अगर आपको करनी है, तो कितना force आप लोगे Fr जितना. But Ft, and here you can exactly find even the torque on crank will be equal to Ft tangential force into perpendicular distance. तो ये distance क्या है? Radius जितना. Okay, so what force we are taking is Ft. Now our objective in this theory is to find these five forces. ये five forces को measurable terms में हमें represent करना है. ठीक है, measurable terms means जिसको हम measure कर सके. तो what data we can measure? तो theta we can measure, but we cannot measure फाइव कैसे मेजर करें, वो तो अंदर होगा. तो इक्वेशन में कहीं पे फाइव होना चाहिए नहीं, तो इसको हम रिप्लेस करेंगे. चलो आगे जाए, यहां तक अगर किसी को कोई भी क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं. दिस फिगर नंबर वन एंड फिगर नंबर टू, इट शुड बी वेरी क्लियर. इफ फिगर इज क्लियर द थियरी इज वेरी वेरी इजी, एंड दिस थियरी इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू एज वेल. यस गुंजन. डन सर. Clear? Yes. So now let us start to find one by one. चलो पहले हम FP find करेंगे, फिर उसके brother FN find करेंगे, फिर उसके तीसरे brother FQ को find करेंगे, फिर उसके भतीजों को find करेंगे, सभी को पूरी family एक के बाद एक find करनी है. तो पहले हम FP में पढ़ते हैं, piston का force. तो यहाँ पे एक piston का section बताया है. This is the piston, जो shaded is already shaded. It is having one force inside P1 and one force outside P2. दोनों का एक internal external pressure बना हुआ होगा. तो final pressure, net pressure is called P1 minus P2. तो इसको हम कहेंगे gas pressure. इसको हम कहेंगे gas pressure because it is as a result of burning of the fuel. It may be diesel or it may be petrol or it may be CNG. We are least concerned with the fuel, but there will be some pressure. And there will be some outside. तो दोनों का subtraction कर दिया तो हमें क्या मिला? Gas pressure, PG. And due to this gas pressure, the piston is moving. तो चलो, FG हमें find करना है. FG means net gas force. तो ये pressure P1 minus P2 के हिसाब से, P1 minus due to pressure P1 and P2, what force is generated on this piston is given by PG into A. This is something like, see, pressure is always area in, pressure is equal to force upon area. Now what we need is force. तो सामने चला जाएगा area, तो pressure into area करेंगे तो हमें pressure मिलेगा. यहाँ पे हमें gas find करना है, तो यहाँ पे भी pressure gas मिलेगा. तो हमने यहाँ पे लिया, देखो PG into A. तो what is PG? What is A? PG is gas force, which is P1 minus P2. And what is area? Just cross sectional because it is circular, pi by 4 d square. तो ये आपका आ गया gas force. Okay?
चलो यहाँ पे यू कैन से दिस टू बी इक्वेशन नंबर वन. अच्छा व्हाट इज एफपी? एफपी इज एक्सेलरेशन ऑफ पिस्टन. एफपी इज एक्सेलरेशन ऑफ पिस्टन. तो ये हमने लास्ट सेमेस्टर में डिराइव किया था. सो दिस वी विल एक्सेप्ट इफ देयर इज एन क्रैंक स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म देन द एक्सेलरेशन ऑफ पिस्टन विल बी इक्वल टू ओमेगा स्क्वायर आर कोस थीटा प्लस कोस 2 थीटा बाय एन. व्हाट इज एन? एन इज एल बाय एफ ऑब्लिक्विटी रेशियो. ओके तो इक्वेशन नंबर 2 हमने ऑलरेडी पहले सेमेस्टर में देखा है. तो फ्रॉम दिस टू लेट अस हैव अ लिटिल बिट ऑफ द डिस्कशन. In horizontal engine, the reciprocating parts are accelerated approximately during first half of the stroke and it is then retarded during the later half of the stroke. Means accelerating, decelerating, accelerating, decelerating. ये continuously start होगा. जब thrust आ रहा है accelerating, then कम हो जाएगा decelerating. Okay? Now due to this inertia will change the direction. जब acceleration हो रहा है तो हमने last lecture में देखा था कि इनर्शिया फोर्स इज ऑलवेज अपोजिट टू द प्राइमरी फोर्स. इफ इट इज एक्सेलरेटिंग तो सामने होगा, डिसेलरेटिंग तो फॉरवर्ड हो जाएगा. तो इनर्शिया फोर्स ड्यू टू द एक्सेलरेशन ऑफ द रेसिप्रोकेटिंग पार्ट्स अपोजिस द नेट गेज फोर्स एक्टिंग ऑन पिस्टन एंड ऑन अदर हैंड द इनर्शिया फोर्स ड्यू टू रिटार्डेशन ऑफ द रेसिप्रोकेटिंग पार्ट्स विल एक्ट इन द सेम डायरेक्शन ऑफ द नेट गेज प्रेशर एक्टिंग. हाउएवर द इक्वेशन फॉर एक्सेलरेशन एफ will give positive or negative values. तो यहाँ पे अगर देखिए पिछली साइड पे मैं फिर से जा रहा हूँ, यहाँ पे थीटा की जो वैल्यू होगी उस हिसाब से FP प्लस माइनस आएगा. तो आएगा ना, बिकॉज इट डिपेंड्स कौन सा थीटा में हम काम कर रहे हैं. तो यहाँ पे वो बोल रहे हैं कि इक्वेशन फॉर एक्सेलरेशन F will give positive or negative values for a given angle theta. Out of the gas force, a part of the force is used to accelerate the reciprocating masses. तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं पिस्टन एफर्ट इज व्हाट. तो जितना भी गैस प्रेशर है उसमें से आप इनर्शिया फोर्स को निकाल दो तो बाकी का जो फोर्स होगा वो पिस्टन एफर्ट होगा. अगेन लेट मी रिवाइज, जो भी गैस प्रेशर हमें मिला है उसमें से आप अगर इनर्शिया फोर्स को निकाल दो तो हमें पिस्टन एफर्ट मिल जाएगा. और अगर आपको फ्रिक्शन कंसिडर करना है विच इज ऑप्शन बिकॉज द सर्फेस इज ऑयली ऑयली सो मेनी मेनी अ टाइम वी आर not considering, but अगर करना है तो friction will be again opposite to this and it will change the direction minus plus. अगर नीचे जा रहा है तो minus होगा, ऊपर जा रहा है तो friction तो plus होगा. Means piston is going left side then it will be positive, otherwise it will be it is to be considered friction because friction will be again inertia की तरह से opposite direction में काम करे. तो finally we can write that FP is equal to FG minus FI or minus plus FF or minus plus FF. FF is negative when piston moves from IDC to ODC. IDC to ODC अगर ये A direction में जा रहा है तो हमें लेना है negative और A direction में जा रहा है तो हमें लेना है positive. That's why it is minus plus. यहाँ पे minus plus. So finally FP is equal to PG into A. तो यहाँ पे जो इनर्शिया फोर्स है उसको कन्वर्ट कर दिया M into A में. तो कितना मास लेना है तो रेसिप्रोकेटिंग का मास यहाँ पे लेना है MR और उसका एक्सेलरेशन ओके माइनस प्लस FF. तो यहाँ पे अगेन यू कैन रिप्लेस FP. तो FP की वैल्यू यहाँ पे हमने रिप्लेस कर दी है. सो दिस इज फाइनल गैस फोर्स यू कैन से इक्वेशन नंबर. तो हमें गैस प्रेशर मिल गया. कैसे मिला? चलो रिवर्स में जाते हैं. तो यहाँ पे गैस प्रेशर जो था उसको माइनस किया इनर्शिया से. तो इनर्शिया यहाँ पे आया. इनर्शिया कैसे आया? तो भी आप देखिए कि पिस्टन का एफर्ट जो है वो गैस माइनस एफआई हुआ. तो इस हिसाब से एफपी आया. अच्छा फॉरवर्ड से लेते हैं कि पिस्टन विल बी हैविंग ऑलवेज सम प्रेशर डिफरेंस. इट इज कॉल्ड P1 माइनस P2. ये प्रेशर डिफरेंस की वजह से हमें प्रेशर पिस्टन गैस फोर्स मिलेगा जो इतना है. अच्छा इसके हिसाब से हम फाइंड कर सकते हैं कि पिस्टन एफर्ट तो गैस का फोर्स में से इनर्शिया को निकालो. तो हमने ये यहाँ पे निकाला पिस्टन फ्रिक्शन फोर्स माइनस प्लस. तो गैस फोर्स कितना है तो प्रेशर इनटू एरिया और इनर्शिया कितना है तो एम इंटू ए. वॉट इज एम? एम आर. वॉट इज एक्सेलरेशन? एफ पी. तो यहाँ पे एरिया पाई बाय 40 स्क्वायर लिख दिया है और एफ पी को ओमेगा स्क्वायर आर कोस थीटा प्लस कोस थीटा बाय एन ये प्लस माइनस ऐसे ही रहा. ऐसे हमें
प्रेशर मिल गया, राइट साइड अगर आप फाइंड करोगे तो राइट साइड एवरीथिंग इज मेजरेबल। आपको पता है कि पिस्टन का डायमीटर कितना है, आपको पता भी होगा कि गैस का फोर्स प्रेशर कितना है और रेसिप्रोकेटिंग पार्ट का मास कितना है, कितने ओमेगा से क्रैंक घूम रही है, उसकी रेडियस कितनी है और कौन से एंगल के ऊपर फाइंड करना है, और एल बाय आर रेशियो मीन्स राइट साइड एवरीथिंग इज नॉन, सो यू कैन फाइंड एफ टी। ये न्यूमेरिकल हम करेंगे तो आपको थोड़ा और पता चलेगा। ओके नाउ लिटिल बिट ऑफ करेक्शन। सपोज वो वर्टिकल इंजिन है तो अभी हमने जो केस लिया वो हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल में से अगर है तो पिस्टन का वेट उसको हमें ऐड करना पड़ेगा कुछ इस तरह से। अगर हॉरिजॉन्टल है तो ये नहीं आएगा, पर अगर वर्टिकल है तो उसको भी प्लस माइनस। व्हाई? बिकॉज प्लस माइनस क्यों? क्योंकि वेट तो हमेशा डायरेक्शन नीचे ही होगा, तो ऊपर से नीचे जा रहा है तो प्लस, नीचे से ऊपर जा रहा है तो माइनस। सो दिस इज कंसीडरिंग वेट इन केस ऑफ वर्टिकल इंजिन, इतना करेक्शन आएगा। सो पार्ट वन इज क्लियर। चलो एफपी क्लियर, एफपी की वैल्यू हमें फाइंड कर दी, स्ट्राइक आउट दिस। अब हम पढ़ेंगे एफएन में। ओके फाइन, इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन स्टॉप मी एनी टाइम, ठीक है। चलो अब जो कॉपी आपने बनाई है उसमें कॉन्सेंट्रेट करना है, ओबीसी ट्रायंगल फाइंड करो और पीबीसी फाइंड करो। तो अगर यहाँ पे आप देखिए तो यहाँ पे तो मैंने फिगर फिर से निकाली है, दिस इज ओबीसी, दिस वन रेड वन। तो एक ट्रायंगल आपको यहाँ पे मिल रहा है और दूसरा मैं कलर चेंज करके ब्लू कर देता हूँ, दूसरा आपको मिलेगा पीबीसी। तो ये यहाँ रहा, ये पी बी और सी दोनों राइट एंगल ट्राइंगल है, दोनों राइट एंगल ट्राइंगल है, एक यहाँ पे राइट एंगल है इस तरफ है। एंड यू कैन राइट बिकॉज दे आर शेयरिंग दिस, सी बी दोनों में कॉमन है, सी बी दोनों में कॉमन है, तो एक ये ट्राइंगल से हमें एक वैल्यू लेनी है सी बी। अगर आप ये ट्राइंगल लोगे फाइव वाला, दिस इज फाइव वाला, तो उसके लिए अपोजिट फोर्स अपोजिट साइड होगी, थीटा के लिए भी अपोजिट साइड होगी। तो अगर हम ये इस तरफ का ट्राइंगल ले लेते हैं ब्लू का, तो व्हाट विल बी द साइन फाइव, साइन फाइव कितना होगा, तो अपोजिट साइड बी सी डिवाइडेड बाय हाइपोटेनियस विच इज एल, तो इट विल बी बी सी बाय एल। पर अगर आपको बी सी चाहिए तो एल सामने चला जाएगा, तो यहाँ पे हो गया एल साइन फाइव। आ रहा है समझ में? लेट मी राइट और ऑल्सो यू कैन राइट इन योर कॉपी। अगर हम साइन फाइव लेते हैं ये ट्राइंगल में से, तो हमें क्या मिलेगा, तो हमें मिलेगा ये बी सी और सी बी डिवाइडेड बाई कर्ण हाइपोटेनियस विच इज एल। सो यहाँ से इफ आई वॉन्ट टू राइट सी बी, तो क्या होगा, एल सामने चला जाएगा, तो ये यहाँ पे लिखा है एल साइन फाइव। ओके अच्छा, अब रेड ट्राइंगल के ऊपर फोकस कीजिए। रेड ट्राइंगल में से फाइंड करो साइन थीटा, रेड ट्राइंगल में से फाइंड करते हैं साइन थीटा। सो ऑपोजिट साइड इज अगेन बी सी बी, इज सी बी एंड हाइपोटेनियस इज आर। तो यहाँ पे फिर से हमें सी बी इज इक्वल टू व्हाट आई कैन राइट, आर साइन थीटा, आर साइन थीटा। तो ये हमने लिखा है आर साइन थीटा। दोनों इक्वल क्यों है, बिकॉज बोथ आर हैविंग सेम डिस्टेंस, कॉमन साइड है ना बी सी। ओके तो मैंने आपको बोला कि phi is not measurable, तो हम phi को replace करेंगे कैसे, तो sin phi is equal to l सामने चला गया r by l, अच्छा r by l is one upon n, तो finally हो गया sin phi is equal to sin theta by n, equation number one। Again sin phi is equal to sin theta by n, क्यों n हुआ, क्योंकि l by r n हो गया, तो डिनोमिनेटर में साइन थीटा बाय इक्वेशन नंबर वन कर देते हैं। तो यहाँ पे हमें एक कन्वर्जन मिल रहा है, दिस इज द कन्वर्जन ऑफ फाई इंटू थीटा, फाई इंटू थीटा। ओके सिमिलरली यू कैन फाइंड कोस इज इक्वल टू वन माइनस साइन स्क्वेयर थीटा एंड साइन स्क्वेयर फाई कोस एंड एन स्क्वेयर रूट। तो यहाँ पे साइन स्क्वेयर थीटा फाई की वैल्यू रख देते हैं, तो यहाँ से उठाओ, चलो ये साइन फाई की वैल्यू यहाँ से लो, तो आपको लेना पड़ेगा साइन थीटा बाय एन, तो इसका स्क्वेयर करके यहाँ पे रख दिया है और उसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो, सो ये हो जाएगा एन स्क्वेयर माइनस साइन स्क्वेयर थीटा बाय एन स्क्वेयर, जो यहाँ पे है।
जो यहाँ पे है, ठीक है। तो थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं, दोनों में से n स्क्वायर को कॉमन निकालते हैं, कुछ कुछ ना कुछ। तो 1 अपॉन n को कॉमन ले लिया तो यहाँ पे हो गया n स्क्वायर माइनस sin स्क्वायर थीटा। तो इसको हम करते हैं इक्वेशन नंबर 2। तो हमें इक्वेशन 1 और 2 में क्या मिल रहा है, कन्वर्जन मिल रहा है किसका, sin phi का sin थीटा में और cos phi का चलो आगे जाते हैं। नाउ कंसिडर ट्राइंगल फोर्सेस पीसीबी ए शोन इन फिगर। तो मैंने यहाँ पे पीसीबी फाइंड कर, चलो अपनी कॉपी जो आपने बनाई है उसमें से पहले पीसीबी फाइंड करो, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कहाँ पे है पीसीबी। पीसीबी मैं जा रहा हूं वापस, तो यहाँ पे देखिए दिस इज बी, दिस इज सी एंड बी, यही ट्राइंगल को मैंने यहां पे लिया है। सो हियर इज एफ पी, हियर इज एफ एन एंड रिजल्टेंट इज एफ क्यू। तो यहां पे एफ एन इज वेरी इजी टू फाइंड, एफ एन इज इक्वल टू पहले टेन फाइव ले लेते हैं, टेन फाइव मीन्स अपोजिट साइड डिवाइडेड बाय एडजेसेंट साइड। सो अपोजिट इज एफ एन and adjacent is FP, so FN by FP, but what we need is FN, तो FP सामने चला गया, FP tan phi, तो tan phi is what, sin phi by cos phi, तो what is sin phi equation number 1, what is cos phi equation number 2, ये दोनों की value यहाँ पे रख दी है। आगे की slide में हमने equation 1 find किया था sin phi के लिए और equation 2 find किया था cos phi के लिए, ये दोनों मैंने यहाँ पे रख दिया। तो इट विल बी साइन थीटा बाय एन इन वन अपॉन एन स्क्वायर रूट एन स्क्वायर माइनस साइन स्क्वायर। तो एन एन कैंसल, एन एन गॉट कैंसल, तो ये आ गया हमारे पास एफ एन। तो अभी आप राइट साइड में देखो एवरीथिंग इज मेजरेबल, व्हाट इज एफ पी, तो इट इज पिस्टन फोर्स। तो ये तो हमने पहले ही फाइंड कर लिया है, थीटा दैट वी ऑलरेडी नो कि कौन से थीटा पे ऊपर काम कर रहे हैं, एन इट इज एल बाय आर दैट ऑल्सो वी नो, मीन्स राइट साइड एवरीथिंग इज नोन। So this equation number 4 gives us Fn. तो दूसरा भी खत्म, दूसरा भी खत्म, Fp भी आ गया और Fn भी आ गया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अभी तीसरे को फाइंड करते हैं Fq को। तो अगेन सेम ट्राइंगल PCB में फिर से चले जाते हैं। तो PCB में अगर आप देखोगे तो Fq, अब हमें cos phi लेना है, इसमें आप देखिए यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ what is cos phi, अरे सर ये तो स्टैंडर्ड 9 में पढ़ा था, अब हम कैसे याद रख सकते हैं, नहीं नहीं आपको याद रखना पड़ेगा। तो cos phi is adjacent side, it is FP divided by hypotenuse, પાસેની બાજુ છેદમાં કર્ણ, તો પાસેની બાજુ FP છે, કર્ણ છે FQ। Now what we need is FQ, તો FQ इस तरफ चला गया और cos को नीचे आ गया, तो ये हो गया। Yeah, you can ask question if you have. So FQ is nothing but FP by cos phi. चलो right side को what is measurable? FP is measurable. Cos phi नहीं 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 नहीं. Cos phi is not measurable. तो cos phi को replace करो चलो. तो again equation 2 में हमें cos phi की value find की थी, तो उसको यहाँ पे रख देते हैं. 1 upon n square root n square minus sin square theta. और 1 upon n छेद नो छेद अंश मा. Denominators denominator will go into the numerator. So ये हो गया n into FP. Divided by square root n square minus sin square theta. Equation 5 में right side देखो, everything is measurable. Yes, n is measurable, fp is measurable and theta is measurable. तो ये भी आ गया बंदा. Fq is also known now. रविराज, any doubt? Based on maximum force acting on connecting rod fq during cycle is used. अगर हमें आपको करेक्टिंग रोड डिजाइन करना है तो एफ क्यू की जब भी वैल्यू मैक्सिमम आती है, बिकॉज थीटा के हिसाब से वो माइनस प्लस होगी, तो जब भी मैक्सिमम आती है उसके ऊपर हमें डिजाइन करना चाहिए, दैट ऑलरेडी वी नो। ओके चलो, ये तो आप वहां एंड में आ गए, एफ टी को फाइंड करना है अभी। एफ टी
तो ये ट्राइंगल में जाओ CMN, चलो चलो अपनी कॉपी में देखो, सारे बच्चे अपनी कॉपी में देखे कहाँ पे CMN है। अच्छे बच्चे देखते हैं, बुरे बच्चे नहीं देखेंगे। तो मैंने फिर से यहाँ पे लगा दिया है थीटा प्लस फाइव। अरे सर ये कहाँ से आ गया, तो चलो मैं फिर से वो फिगर में जाता हूँ और ये यहाँ पे पूरा क्लियर कर देते हैं। तो यहाँ पे सिंपल ज्योमेट्री लगानी है, सादी भूमिति अगर यहाँ पे आप लगाओगे तो ये आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे थीटा प्लस फाइव कैसे आ रहा है। सो दिस इज पाई, दिस इज थीटा। मान लीजिए कि अगर मैं यहाँ पे एक 90 डिग्री लाइन बनाऊ तो ये जेड हुआ, तो जितना थीटा है उतना ही ये आपका थीटा रहेगा। अभी इसकी ही आपको चिंता करनी है, ठीक है। तो फिर दूसरा एंगल कहां से आएगा, कहां से आएगा, कहां से आएगा? तो आप देखिए ये थीटा है फाइव, सॉरी दिस इज एंगल फाइव, सो दिस विल बी आल्सो एंगल फाइव। व्हाई? बिकॉज दीज आर टू पैरेलल लाइंस। एक लाइन यहाँ पे बनाई, दूसरी लाइन यहाँ पे बनाई, और ये दिस इज द बाइसेक्टर। तो यहाँ पे जो एंगल मिलेगा वो ही आपको यहाँ पे मिलने वाला है। सो टोटल हो गया आपका थीटा प्लस फाइव, ये यहाँ पे दिखाया है, हाँ ये वाला, ठीक है। तो ये एंगल सी एम एन में ये हो गया आपका थीटा प्लस फाइव, ओके। तो टेंजेंशियल फोर्स एफ टी को फाइंड करना है, तो अगेन साइन कोस में पढ़ते हैं क्योंकि दिस इज राइट एंगल ट्राइंगल, तो एफ टी को हमें लेना है। तो ये इसकी सामने की साइड आ गई ना, थीटा प्लस फाइव की एफ टी सामने की साइड है, तो इसको साइन लेते हैं। तो व्हाट इज साइन थीटा प्लस फाइव? तो सर ऑपोजिट साइड डिवाइडेड बाय हाइपोटेनियस, तो सामने बाजू भाग गया कर्ण, सामने बाजू इज एफ टी, तो यहाँ पे आ गया एफ टी, एंड कर्ण इज एफ क्यू, हाइपोटेनियस इज एफ क्यू, तो एफ क्यू सामने चला गया, दिस इज एफ क्यू साइन थीटा प्लस फाइव। अरे सर ये फाइव को निकालो, ये दिस इज नॉट मेजरेबल, चलो कोई बात नहीं निकालते हैं। तो साइन थीटा प्लस फाइव को हम लिखते हैं साइन कोस प्लस कोस साइन, सो साइन थीटा इंटू कोस फाइव प्लस कोस थीटा इंटू साइन फाइव, ठीक है। तो अभी भी नहीं निकला, कोई बात नहीं, चलो कोस और साइन फाइव को भी रिप्लेस करो तो आपको ये मिलेगा। ऑन सब्स्टिट्यूटिंग ऑफ वैल्यू ऑफ एफ क्यू, तो एफ क्यू की वैल्यू भी हमने पहले फाइंड कर दी है, तो ये आ रहा आपका एफ क्यू। साइन कोस फाइव की वैल्यू भी फाइंड कर दी है, तो ये रहा आपका कोस फाइव, और साइन थीटा की, साइन फाइव की वैल्यू भी हमने कर दी है, तो ये रहा आपका साइन फाइव। तीनों की वैल्यू आ गई, आगे से ली हमने, तो बस इसका सिंप्लीफिकेशन करना है। तो ये मैं तो आपको होमवर्क में भी दे सकता हूँ, बिकॉज ऑलरेडी यू हैव डन दिस इन स्टैंडर्ड 11, स्टैंडर्ड 12, स्टैंडर्ड 10। कैसे करना है फिर भी जल्दी से देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए t इज इक्वल टू n इंटू एफ पी, एंड ये जो है वो अंदर चला गया, तो ये यहाँ पे आ गया। तो साइन थीटा माइनस इंटू एन स्क्वेयर साइन स्क्वेयर थीटा प्लस कोस थीटा इंटू साइन थीटा, अरे यार ये कहाँ से आ गया, तो यहाँ पे पहले ही था, ठीक है। तो इसमें से जो भी आपको कॉमन, तो पहले तो n n कैंसिल हो गया यहाँ पे, तो ये वो हो गया एफ पी रहा, और साइन थीटा प्लस कोस थीटा साइन थीटा, तो हर एक के छेद में अगर आप दे रहे हो ये इसको हर एक के डिनोमिनेटर में, तो आपको क्या मिलेगा ये भी, तो ये एन स्क्वायर माइनस एन स्क्वायर चला जाएगा और कोस थीटा साइन थीटा में ये रहेगा। तो मान इसमें से ये किस कैसे आया कि हर एक के डिनोमिनेटर में ये करेंगे तो ये आ जाएगा। तो यहाँ पे साइन थीटा कोस थीटा ऊपर नीचे दो और दो से मल्टीप्लाई करो, ऊपर भी दो नीचे भी दो, तो ऊपर का जो हुआ वो साइन टू थीटा हो गया, और नीचे का वैसे ही रहने दो, कोई बात नहीं, खत्म हो गया। चलो राइट साइड चेक करते हैं, एफ पी डू वी नो, यस, साइन थीटा वी नो, यस, एन वी नो, यस, तो राइट साइड एवरीथिंग इज नॉन, तो एफ टी भी खत्म। तो क्या आ गया, बेस्ड ऑन द मैक्सिमम फोर्स एफ टी क्रैंक पिन ड्यूरिंग द साइकिल इज यूज फॉर डिजाइन ऑफ क्रैंक पिन। क्रैंक पिन को अगर आपको डिजाइन करना है तो मैक्सिमम एफ टी लेना पड़ेगा। तो एक लास्ट ही रहा एफ आर, एफ आर, तो एफ आर इज वेरी इजी। चलो व्हाट इज एफ आर? एफ आर इज नथिंग बट एफ क्यू कोस थीटा प्लस फाइव। अगर आप कोस लेते हो तो ये आ जाएगा आपका एडजेसेंट साइड,
एंड डिवाइड इट बाई हाइपोटेनस एफ क्यू. ओके, तो ये भी कर सकते हैं और ये भी कर सकते हैं. पाइथागोरस एफ क्यू, दिस इज राइट एंगल नो, सो एफ टी स्क्वायर प्लस एफ आर स्क्वायर इज इक्वल टू एफ क्यू स्क्वायर. तो आगे आपके पास एफ क्यू भी है, आगे आपके पास एफ टी भी है, ये लगाओ. अगर ये नहीं करना है तो कोस थीटा प्लस फाइव में से पहले फाइव की वैल्यू फाइंड करो और यहाँ पे रखो. दोनों तरीके से आप कर सकते हो. ठीक है, तो आपको एफ आर भी मिल गया. अच्छा, लास्ट में हम टॉर्क फाइंड करते हैं. तो मैंने जब लिखा था टॉर्क इज इक्वल टू नथिंग बट एफ टी इंटू आर, तो ये आपका आ गया टर्निंग मोमेंट. तो थियरी हो गई खत्म. तो जल्दी से हम इसका रिविजन कर देते हैं, उसके बाद में अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछिए. This is slider crank mechanism, or you can say we are going to apply this for IC engine mechanism. तो ये figure हमने बना ली. तो figure में हमें देखा कि this kind of five forces are acting. तो piston का एक force है, एक wall के side में normal है, फिर connecting rod के ऊपर जा रहा है, और FQ के दो component मिल रहे हैं, एक radial में जा रहा है और दूसरा tangential में जा रहा है. तो ये पांचों को एक के बाद एक find करते हैं. तो पहले जाते हैं piston में. तो piston में gas force का डिफरेंस आया, उसके हिसाब से हमने फाइंड किया एफ पी. कैसे आया? एफ जी फाइंड किया, गैस इनटू एरिया. तो फिर नेट गैस फोर्स माइनस इनर्शिया फोर्स करते हैं तो पिस्टन एफर्ट आ जाता है. तो यहाँ पे वो भी हमने लिख दिया और एफ पी की वैल्यू आपने किस सेमेस्टर में से ले ली, तो ये आपका हो गया पिस्टन फोर्स. ओके, अगर वर्टिकल इंजिन है तो यहाँ पे वेट प्लस माइनस करना पड़ेगा. फिर हम गए दूसरे में FN, उसके लिए हमने ये दो ट्राइंगल लिए कॉमन. तो एक ट्राइंगल इसमें से BC लिया, दूसरे इसमें से लिया और इक्वेट कर दिया. तो यहाँ पे एक हमें कन्वर्जन मिला cos phi का और यहाँ पे हमें कन्वर्जन मिला sin phi का, जिसको हम कंटिन्यूसली यूज करेंगे. और फिर आगे बढ़े PCB में से. तो PCB में हमें FN फाइंड करना है और phi हमें पता है, तो क्या करेंगे? तो 10 ले लो, 10 ले लिया तो FN by FP हो गया है. और यहाँ पे 10 phi की वैल्यू sin phi by cos phi, तो यहाँ पे दोनों की वैल्यू आगे के इक्वेशन पे ले ली तो हमें FN मिल गया. अच्छा, FQ कैसे मिला? तो ये PCB ट्राइंगल में गए और यहाँ पे cos phi किया तो FP by cos phi आया. cos phi को अगेन रिप्लेस कर दो तो जो वैल्यू आई वो हमें मिल गई इक्वेशन 5 FQ. अच्छा, फिर हमें आ गए FT. FT किस में से फाइंड करना है? तो ये थीटा प्लस फाइव में फाइंड करना है. जो इक्वेशन में जो बना हुआ होगा वो ही लेना पड़ेगा ना. ओके, सो दैट्स व्हाई वी टेक अन साइन ऑफ दिस. सो साइन ऑफ दिस इज ऑपोजिट साइड एंड एडजेसेंट साइड. ऑपोजिट साइड इज FT एंड हाइपोटेनस इज FQ. तो साइन थीटा प्लस फाइव को ट्रिगोनोमेट्री से हमें ये कर दिया एक्सपेंशन और cos फाइव को रिप्लेस कर दिया, FQ को रिप्लेस कर दिया और इसको सिंप्लीफाई किया तो FT आ गया. और FR कैसे आ गया? दोनों तरीके से आप फाइंड कर सकते हो. ट्रिगोनोमेट्रिक cos फंक्शन यूज कर से पाइथागोरस में से ये FQ स्क्वायर माइनस FT स्क्वायर करके. और फाइनली हमने टॉर्क फाइंड कर दिया FT इंटू R. यहाँ पे थियरी हो गई खत्म. इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क. I will make you recording available today so that you can revise it. Theory is little bit lengthy but not difficult. If you can still revise couple of times, it is very very easy. Any doubt? So may